तो स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा चेतन लोखंडे के द्वारा यूज किए जाने वाले साउंड इफेक्ट्स। तो आई थिंक चेतन लोखंडे को आप जानते होंगे। उनका एक फनी चैनल है। उन्होंने बहुत फास्ट ग्रो किया था। उनके आई थिंक 6 या 7 वीडियो में ही 1 लाख सब्सक्राइबर्स हो गए थे। तो वो उन्होंने काफी अच्छे वीडियोस क्रिएट करे हैं। तो वो जो साउंड इफेक्ट्स यूज करते हैं या फिर और जो पॉपुलर वाइनर्स हैं, जो कॉमेडियंस हैं, जो फनी वीडियोस क्रिएट करते हैं, तो वो कौन से साउंड इफेक्ट्स यूज करते हैं, ये आपको कैसे मिलेंगे। तो वो सारे साउंड इफेक्ट्स मैंने इस वीडियो में दिए हुए हैं। वो चेतन लोखंडे सिंपली छोटे छोटे हल्के हल्के साउंड इफेक्ट्स यूज करते हैं। वो मतलब कोई बैकग्राउंड में म्यूजिक उनके में बहुत बड़ा नहीं चलता। तो वो साउंड इफेक्ट्स आपको इस वीडियो में मैं प्रोवाइड करूंगा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो ये पसंद आता है प्लीज हिट द लाइक बटन। और जो यूट्यूबर साउंड इफेक्ट यूज करते हैं, जो बैकग्राउंड म्यूजिक होता है, नो कॉपीराइट वगैरह, तो उसके लिए मैंने एक प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, ये वाला। इसको आप जा करके देख सकते हैं अगर आपका मन हो तो। कोई जबरदस्ती नहीं है। तो आई होप आपको वीडियो ये पसंद आएगा। तो अगर पसंद आता है प्लीज हिट द लाइक बटन। और जैसा कि मैंने कहा, आपको पता होगा कि इस चैनल पे मैं काफी हेल्पफुल वीडियोस आपके लिए लाता रहता हूँ। तो दोस्तों, सब्सक्राइब कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि नोटिफिकेशन नहीं जा रहा है लोगों के पास। तो ठीक है, तो देखते हैं ये वीडियो। और